बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ताज़ा तरीन ब्रेकिंग न्यूज़। पाकिस्तान में मानसून बारिशों का ताकतवर सिलसिला फाल हो चुका है। आइंदा 24 घंटों के दौरान कई शहरों में गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिशों के इम्कानात मौजूद। क्या आपके शहर में खतरे के इम्कानात हैं? इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि हम हर सूबे और बड़े शहर की मुकम्मल तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। आज रात मौसम अचानक बदल सकता है। कई इलाकों में तेज़ हवाओं और गरज चमक और शदीद बारिशों के इम्कानात। महकमे मौसमियात की नई पेशगोई जारी। बैज़ इलाकों में अर्बन फ्लाइटिंग और नशेबी इलाकों में पानी जमा होने के खदशे ज़ाहिर किए जा रहे हैं। इससे आम मौसम की अपडेट अपने दोस्तों और के साथ शेयर करें ताकि हर वक्त अपडेट मिल सके। तमाम दोस्त हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट लाजमी करें। तो बात करें तो पाकिस्तान की ताज़ा मौसमी अपडेट के हवाले से, तो आज रात से अगले 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में मौसम की सूरत हाल क्या रहेगी। तमाम सूबों का तफसीला जिक्र करें तो सिंध में कराची, हैदराबाद, मीरपुर खास, उमरकोट, सांगड़, बदीन, ठट्ठा, सिजावल, थरपारकर, सखर, खैरपुर, लालकाना और नवाबशाह में मौसम अबरा आलूद रहने के साथ कहीं कहीं गरज चमक और बारिश के इम्कानात मौजूद, जबकि चंद मकामात पर मूसलाधार बारिश भी हो सकती है। पंजाब में लाहौर, रावलपिंडी, फैसलाबाद, गुजरांवाला, सियालकोट, सरगोदा, मुल्तान, बावलपुर, देर गाजी खान में गरज चमक के साथ बारिश के इम्कानात और बाज़ इलाकों में तेज़ हवाओं और शदीद बारिश हो सकती है। खैबर पख्तूनख्वा में पेशावर, मर्दान, सवात, एबटाबाद, मंसिरा, कोहात, बन्नू और देर गाजी खान में बारिश और गरज चमक के साथ, जबकि बाला इलाकों में कहीं कहीं मूसलाधार बारिश होती है। बलूचिस्तान में कोयटा, ज़ूब, खुलदार, कल्लात, बारखान, लेपसिला और दीगर इलाकों में मौसम अबरा आलूद रहेगा। चंद मकामात पर बारिश और तेज़ हवाएं चलने के इम्कानात हैं। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, अटक, झेलम और चकवाल में रात के औकात में गरज चमक के साथ बारिश, जबकि बाज़ मकामात पर शदीद बारिश हो सकती है। गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर, मुजफ्फराबाद, नीलम वैली, गिलगित, स्कर्दू और दीगर बाला इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश के इम्कानात मौजूद हैं। नशेबी इलाकों में रहने वाले अफराद एहतियात करें। तेज़ बारिश आंधी के दौरान गैर सफ़र से गुरेज करें और बिजली के खंभों और कमज़ोर दरख्तों से दूर रहें। अगर आपको ये मौसम की अपडेट पसंद आए तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और लाइक शेयर कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने शहर का नाम कमेंट करें। इसके साथ मुझे दीजिए इजाज़त। मिलते नहीं अपडेट के साथ। अल्लाह हाफिज़।